सब मेडिकल सॉल्यूशंस से कंपेयर कर देखते तो हनी शहद काफ के लिए अच्छे तरफ काम करती है। समोवा एयरलाइंस में टिकट रेट पैसेंजर ट्रैवलर वेट पर डिपेंड होते हैं। ये फर्स्ट एयरलाइन था इस तरफ मेथड यूज़ कर रहे हैं। जापान में नारा सिटी में वाइल्ड बीर्स रहते हैं। वो एनिमल्स लोगों के पास अच्छे तरफ बिहेव करते हैं। उदाहरण के लिए वो एनिमल्स को फूड डोनेट करते तो वो एनिमल्स बेंड कर थैंक्स की तरफ करते हैं। हम खुशी से कोई भी प्रॉमिस मत देना चाहिए और गुस्से से डिसीजंस मत लेना चाहिए। ह्यूमन ग्रोथ के लिए मदद करने की हार्मोन्स स्लीपिंग टाइम में अधिकतर प्रोड्यूस होते हैं। अमेरिका में बोरिंग का नाम से एक सिटी है और स्कॉटलैंड में डल का नाम से भी एक सिटी है। सब देशों के पासपोर्ट से ही जापान पासपोर्ट्स मोर पावरफुल, क्योंकि जापान पासपोर्ट्स उपयोग कर बहुत देशों को जा सकते हैं। अलग देशों में फैन विंग्स या फैन ब्लेड्स 4, 5, 6 होते हैं, लेकिन इंडिया में 3 ब्लेड्स। क्यों? इसका रीज़न ज़्यादा फैन ब्लेड्स से फैन स्पीड कम होते हैं। अमेरिका तरफ डेवलप्ड कंट्रीज में सब घर में एसी कॉमन है, सो वो लोगों को फ़ैन ज़रूरत नहीं है, लेकिन एसी का हवा पूरा कमरा फिल करना चाहिए। ज़्यादा फैन स्पीड ज़रूरत नहीं है, लेकिन इंडिया में स्टिल एसी एक लग्जरी चीज़ है, सो हम हवा के लिए फ़ैन पर डिपेंड होना चाहिए। सो ज़्यादा फ़ैन स्पीड ज़रूरत है, सो हाई फैन स्पीड लेस फैन ब्लेड से आते हैं। लड़का और लड़की आई कांटेक्ट समय में वो दोनों का हार्ट बीट सेम रहते हैं। द वर्ल्ड नाम का एक शिप है। यह शिप सारी दुनिया घूमती है। इस शिप में हम एक अपार्टमेंट खरीद कर सकते हैं। वो अपार्टमेंट का कॉस्ट $2 मिलियन मतलब 14 करोड़। वो शिप मेंटेनेंस के लिए एक साल में $270,000 होते हैं, मतलब 2 करोड़। इंडिया में लेटेस्ट आईफोन का कॉस्ट शायद 1,30,000 होते हैं, लेकिन इसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट 30,000। 2008 में अबू धाबी का एक बिजनेसमैन उसके कार के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर 1 के लिए 14.3 मिलियन दिया, मतलब 104 करोड़। वो मोस्ट एक्सपेंसिव लाइसेंस नंबर है। इंडिया एयरक्राफ्ट एक्ट 1934 प्रकार इंडिया में काइट फ्लाइंग पतंग उड़ाना इलीगल है। इसके लिए 2 इयर्स जेल या 10 लाख पे करना चाहिए या बहुत पनिशमेंट अप्लाई होते हैं। पतंग उड़ाने के लिए परमिशन या लाइसेंस लेना चाहिए। एप्पल में 86%, पाइनएप्पल में 87%, वाटरमेलन में 92% और कुकुम्बर में 95% पानी होती है। ज़्यादा समय कंप्यूटर या लैपटॉप से काम करने के लोगों को आई स्ट्रेस, हेडेक तरफ प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। इसके लिए सॉल्यूशन 20-20-20 रूल, मतलब एवरी 20 मिनट्स में एक बार 20 सेंटीमीटर दूर की चीज़ 20 सेकंड्स तक देखना चाहिए। हमको पब्लिक प्लेसेस में स्नीजिंग करना थोड़ा अनकंफर्टेबल लगते हैं, लेकिन स्नीजिंग स्टॉप या होल्ड करना अच्छे काम नहीं है, क्योंकि स्नीजिंग से बॉडी में बैक्टीरिया बाहर जाते हैं। ऐसा बैक्टीरिया बाहर जाने की लंग्स से अधिकतर हवा बाहर आते हैं। अगर आप वो हवा या स्नीजिंग होल्ड करते तो हमारा शरीर में कुछ पार्ट्स डैमेज हो सकते हैं। जिराफी एक वेजिटेरियन एनिमल, लेकिन कुछ समय में बोन्स खाते हैं, क्योंकि वो बोन्स से कैल्शियम और फास्फोरस आते हैं। वो मिनरल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका नाम ऑस्टियोफेजी। 100 ईयर्स के पहले केवल रिच पर्सन्स के पास कार्स रहते थे और बहुत लोगों के पास घोड़े रहते थे, लेकिन प्रेजेंट कम लोगों के पास घोड़े हैं और बहुत लोगों के पास कार्स हैं। JRD टाटा, उनको इंडिया में पहले बार पायलट लाइसेंस आया। वो पर्सन 1932 ईयर में इंडिया का फर्स्ट कमर्शियल एयरलाइंस कंपनी टाटा एयरलाइंस शुरू किया। इसके बाद 1946 ईयर में वो कंपनी एयर इंडिया तरफ चेंज हो गया। पॉइजनस और वेनमस। पॉइजनस मतलब हम खाने से मर गया तो पॉइजनस। वेनमस मतलब कुछ काटने से मर गया तो वेनमस। नेटफ्लिक्स गूगल से पहले आया था। नेटफ्लिक्स 1997 में स्टार्ट हो गया और गूगल 1998 में, लेकिन पहले नेटफ्लिक्स DVDs को कुरियर सर्विस कर रहे थे। लीनिंग टावर ऑफ पीसा के अंदर एम्प्टी होते हैं और ऊपर जाने के स्टेप्स होते हैं। चींटियों ज़्यादा शुगर आइटम्स को अट्रैक्ट होते हैं। रीज़न, चींटियों हार्ड वर्क करते हैं, सो उन्हें कैलोरीज इंपॉर्टेंट। शुगर में ज़्यादा कैलोरीज रहते हैं और डाइजेशन भी इजी होते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।